खांसी का आसान इलाज। अक्सर नज़ला, गले की सोजश या एलर्जी की वजह से होती है। होम्योपैथिक इलाज: ब्रायोनिया 30 खुश्क खांसी के लिए, एंटीमोनियम टार्ट बलगमी खांसी के लिए, स्पोंजिया टोस्टा खांसी रात को हो या लेटने से ज़्यादा। 1 कप में 10 कतरे डालकर सुबह दोपहर शाम या सिर्फ सुबह शाम पीना है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर।